नमस्कार। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं सर्दी खांसी को दूर भगाने का आसान घरेलू नुस्खा। ये हमने 200 ग्राम के लगभग अदरक लिया है। इसको अच्छे से छीलकर धो लिया है। अब इसको बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। सारे अदरक को काट लिया है। अब इसमें 1 चम्मच के लगभग सेंधा नमक डालकर मिला देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसे 2-3 दिन सूखने रख देंगे। अदरक को अच्छे से सूखने में 2 से 3 दिन का समय लगेगा। अदरक सर्दी खांसी में बहुत लाभकारी होता है। सेंधा नमक मिलाने के बाद यह खाने में स्वादिष्ट बन जाता है और इसे बच्चे और बड़े सभी खा सकते हैं। अदरक को अच्छे से सुखाने के बाद एक डिब्बे में भरकर रख लेंगे। 2-3 टुकड़े अदरक के मुंह में डालकर चबाते रहिए। इससे सर्दी खांसी में आपको तुरंत आराम मिलेगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।